So today we will discuss the numerical on dowel bar design. Okay, based on your old method. Yes. Old method means Bradbury's analysis. That means we have to use these three equations here. Okay, these three equations we have to use in this method. So you have to remember these equations also. Okay, now you can note down this equation. Kindly, everyone, please note Yes, down ma'am. this equation. Okay, leave it. I will give you this equation. I will show you this equation. Okay, when you Okay. do, first see the numerical. See the problem. What is the problem they have asked? Okay. So this is the problem. See, design size and spacing of the dowel bars. That means size means what? We have to design diameter. See. If they have asked you to design dowel bar or tie bars, that means we have to design the diameter of that bar, okay, and the number of the bar, okay, and the cross sectional area, okay. So these are the cross sectional area means what? Basically, it is your diameter only. They are asking you to design the calculate the diameter of the dowel bar that we have to use in the expansion joint, okay. Okay. And spacing means here, if we know the spacing, then we can know what is the number of the dowel bar that we have to provide, okay. If we know the spacing, and under this the size, one more parameter we have to design is what? Length, okay. Length of the dowel bar, what should be the length that we have to provide? So here, diameter, length, and spacing they have asked you to determine. At an design these things of a dowel bar at an expansion joint of concrete pavement of thickness 25 centimeter, okay, given radius of relative stiffness is how much? 80 centimeter. Now radius of relative stiffness is denoted by which letter? It is denoted by small letter L, small L, okay. So this is your L, okay. Design wheel load of how much? What is the wheel load that will imply on that rigid pavement is P, capital P is equals to 5000 kg. So 5000 is what? That is capital P, okay. Now load capacity of the dowel bar system is 40% of the design wheel load. That means what? If the wheel load which is applied on the rigid pavement is P, then the amount of the or the we can say the percentage of the wheel load that will be transferred from one slab to the adjacent slab, which means this one. See, what is the purpose of dowel bar? As I said, purpose of dowel bar is to transfer the load, okay. See, transfer the load from one slab to the another slab. So this is the main purpose, right? This is two adjacent slab. If wheel load is implying on this slab, then it will transfer certain amount of this wheel load to the adjacent slab. So what is that amount? That is 40% of the wheel load, okay. So it has given you, now it has been given in the problem itself that it will transfer group of dowel bar. That means if there are, we are placing four dowel bars in the expansion joint, then all the four dowel bars in total they will transfer how much? 40% of the wheel load, okay. So total load transfer by all the group of dowel bar is 40% of P, okay. Joint width is 2 centimeter. Joint width means that gap, okay, gap of the expansion joint. See this gap, actually this is the gap. This gap of the expansion joint is delta, okay. The maximum value of this expansion joint gap is 2.5 centimeter, okay. So in the question they have given what? They have given that it is 2 centimeter. See, joint width is 2 centimeter, okay. And the permissible stresses in shear, bending, and bearing stresses are this much, and this much respectively. That means stress in shear is this much, which is given by F
S. Okay, see, as I said, there are two methods of designing the double bar. Okay, one is old method, one is your new method. Now how we will identify which method we have to use? See, in the question, if they have provided these things, stresses in shear, stresses in bending, stresses in bearing stress, this means they have asked you to design dowel bar using old method. Old method means Bradbury's method. Okay, so like this we can understand that whether we have to use old method or new method. Okay, so if they have provided you these things, means what? They have asked you to design using old method, or we can say this is your Bradbury's method. Okay, now see, bending stress is 1400. That means what? This is F, bending stress, F, or flexural stress. Okay, that's why it is FF. In the Bradbury's equation, it is denoted by F suffix F. F means flexural. Either flexural or bending, both are same. Okay, and stress due to bearing is what? FB. Okay, so these are provided to you. Now, can we calculate or can we design? So what is the first step? What was the first step as per yesterday's class? Anyone? What was the first step of your Bradbury analysis? See, this is the first step. First step is what? We have to calculate LD. We have to calculate embedded length. Embedded length means what? The length of the dowel bar which is inside the slab. Okay, some portion of the dowel bar, some portion of the dowel bar length will be inside the slab, and some portion will be in that within that gap joint width. Okay, so total length of the slab will be how much? Total length, see, this much portion is inside the slab, whereas this is within this, in between this joint gap. Okay, so total length will be, if the total of the, if the length of the dowel bar which is inside the slab, if we add this length and this length, that will give you LD, and this much length is your delta. Delta means what? This is the gap joint width. Okay, whatever the joint width gap is there, that will be the length only. Okay, the total length of the slab will be LD plus delta. Okay, so first we have to calculate LD. Okay, so for LD, as I said, in the above three equations, only LD is present only in, see, LD is present in here in this equation and in these equations, right? So we have to use these two equations for calculating LD. So what they have done? They have equated equation 2 with equation 3, and they have obtained another third equation, or sorry, another fourth equation, which is this one. See, by equating 2 and 3, we are getting these equations. Okay, so in this case, right hand side LD, left hand side LD. Now tell me, right hand side is the calculated one, and LD in the left hand side, this is right hand side, this is left hand side. Here LD, in which side we have to assume LD value? This one or this one? In left hand side or in right hand side? Tell me. In which side we have to assume LD value? This one or this one? In order to calculate, first we have to assume that, okay, this much of the length of the dowel bar will be within the inside, embedded inside the slab, concrete slab. Okay, so what is that LD value, this one or this one? Bolo kaun sa hoga, ye wala hoga na ki ye wala hoga? Assume kaun sa karna padega humko, फर्स्ट वाला ना सेकेंड वाला? कौन सा साइड का हमको एज्यूम करना पड़ेगा बोलो? एम आई ऑडिबल? यस मैम। हाँ बोलो, कौन सा साइड का हमको एज्यूम करना पड़ेगा फर्स्ट केस में, फर्स्ट स्टेप में? ये वाला, मतलब ये टू नंबर वाला, या इस वाला का? मतलब सपोज दिस इज राइट हैंड साइड, दिस इज लेफ्ट हैंड साइड, ओके, this is right hand, and this is right hand side. So right hand side ka humko assume karna hai. Okay, so first we will assume LD. Okay, for assuming, now how we will assume? Tum kitna loge, kaise pata chalega? Uske liye humko kya chahiye? We need to know this equation. We know capital L is the total length of the dowel bar, that is equals to embedded length plus joint width gap. Okay, expansion joint ka gap jo hai,
ठीक है. नाउ व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एल, व्हाट शुड बी द मैक्सिमम, कितना होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं देना हमको एल का वैल्यू. इट इज 50 सेंटीमीटर, ठीक है. यस मैम. और इसका मैक्सिमम कितना है, डेल्टा का मैक्सिमम बोले थे इट इज 2.5 सेंटीमीटर, ठीक है. अब इस हिसाब से तुमको बोलना है कि ये एलडी का भी हम मैक्सिमम वैल्यू कितना ले सकते हैं, ठीक है. उस हिसाब से तुम अब इसको एज्यूम करते करते जाओ, ठीक है. अगर हम दोनों तरफ मैक्सिमम मैक्सिमम पुट करेंगे तो एलडी का वैल्यू क्या आएगा, अगर ये भी 50 लेंगे ये 2.5 लेंगे, देन ये वाला क्या आएगा. सपोज ये डेल्टा 2 तो दिया ही हुआ है, ओके, इट इज ऑलरेडी गिवन, सो लेट अस से दिस इज 2, ओके, दिस इज 50. सो व्हाट इज द, व्हाट शुड बी द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एलडी, अगर टोटल लेंथ 50 है, ठीक है, और गैप भी तुम्हारा 2 सेंटीमीटर है, तो एम्बेडेड लेंथ कितना होगा, 48 है, ठीक है. सो मैक्सिमम इसका कितना आ रहा है, 48 सेंटीमीटर तुम ले सकते हो मैक्सिमम, ठीक है. अब हम लोग को इससे ज्यादा नहीं लेना है एलडी का वैल्यू, तो इस हिसाब से तुम एजम्पशन करना स्टार्ट करो, ओके. सो फर्स्ट स्टेप इज व्हाट, ट्रायल एंड इटरेशन मेथड. सो हमको फर्स्ट एज्यूम करना है, ठीक है. तो अगर तुम 48 पकड़ोगे, देन वी विल चेक वेदर योर एलडी एंड दिस एलडी इज सेम और नॉट, ठीक है. तो एज्यूम एलडी, सपोज 48 पकड़ के करो, एलडी का वैल्यू अगर 48 है तो ये कैलकुलेट करो, ये कैलकुलेटेड एलडी निकालो तो कितना होगा. वी नो वी हैव टू एज्यूम द डायमीटर, ओके. डायमीटर का वैल्यू कितना है, 2.5 से सेंटीमीटर टू 3.2 सेंटीमीटर है assumption, ओके. सो डायमीटर इज मस्ट लाई बिटवीन दिस 2.5 सेंटीमीटर टू 3.2 सेंटीमीटर, डायमीटर ऑफ द डबल बार, ठीक है. तो इसको कुछ भी एज्यूम कर लो. नाउ लेट अस एज्यूम दिस एज 2.5, मैंने एज्यूम किया है 2.5, तुम भी 2.5 पकड़ लो इसको, ठीक है. एफएफ गिवन 1400, ये भी क्वेश्चन में दिया है 1400 है, ठीक है. एफबी है कितना, एफबी इज 100, इट इज गिवन 100 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर जो भी है, ठीक है. डेल्टा कितना है, डेल्टा इज 2 सेंटीमीटर, ओके. तो बचा क्या, अब सिर्फ एलडी बचा इसमें, तो एलडी का वैल्यू कोई भी ले लो एक. नाउ एज्यूम एलडी एज 48 निकालो, 48 एज्यूम करके तुम यहाँ पे कैलकुलेट दिस एलडी वैल्यू, ठीक है. ये लेफ्ट हैंड साइड का एलडी निकालो, राइट हैंड साइड में 48 पुट करके, ओके. एफ एफ इज 1400, एफ एफ इज 1400, राइट. एफ बी वॉज 100, दिस वॉज 2.5, ओके. डी एज्यूम डी एज 2.5, डेल्टा एज 2. तो चेक करते हैं, ओके ओके. एफ एफ और एफ बी कितना दिया है, एफ बी 100 है, एफ एफ 1400 है, ठीक है. करके यहाँ पे निकालो कितना आएगा एलडी का वैल्यू, एलडी का वैल्यू कितना आएगा, दिस इज 1400, ओके. मैम 187.9. हाँ इतना ज्यादा आ रहा है 48 पुट करने से एलडी का वैल्यू. बाकी लोग बोलो कितना आ रहा है, लेट अस हम भी करते हैं. ये है तुम्हारा कितना, 48 प्लस 1. ये 1.5 है, ठीक है. दिस इज 1.5, डेल्टा है 2. एलडी का वैल्यू तुम लोगों ने मैक्सिमम, एलडी का वैल्यू मैक्सिमम तुम लोगों ने 48 पकड़ के किया है, ओके. उससे कितना आएगा देखो, देखो
41 आ रहा है मेरा तो. सो फर्स्ट ट्रायल में तुम्हारा देखो ये 48 लिया, ये वाला 41 आएगा, ठीक है. सो यस मैम, 41.2. हाँ हाँ, तो हम लोगों ने क्या बोला था, सो दिस इज नॉट करेक्ट, आवर एजम्पशन वाज रॉन्ग. ओके, अब हम इससे ज्यादा तो नहीं ले सकते, इससे थोड़ा कम ही लेना पड़ेगा क्योंकि ये मैक्सिमम है 48, ठीक है. अब इससे थोड़ा कम लोगे, सपोज 45 ले लो. अब 45 लेकर करो कितना आएगा, इसको अब सेकेंड ट्रायल में. ओके, फर्स्ट ट्रायल में 48 LHS, मतलब एज्यूम डाटा इज 48 एंड कैलकुलेटेड इज 41, नॉट सेम, ठीक है. तो हम लोग का एजम्पशन गलत है. सेकेंड में हम लोगों ने अब इसको 45 करना है. 45 करके देखो LD का वैल्यू क्या आएगा. देखो 40.95 आएगा. इफ वी एज्यूम एलडी एज 45, आवर कैलकुलेटेड एलडी वैल्यू विल कम आउट एज 40.95. ओके, अगेन देखो, अगेन ये क्या हुआ, एजम्पशन फिर भी मतलब क्लोज है, नहीं है ना, जो एज्यूम किया उसे तो बहुत कम आ रहा है, तो क्लोज नहीं है. अब फिर से हम इसको ऊपर तो नहीं जा सकते, नीचे जाना पड़ेगा, ठीक है. तो इसको अब अगर हम लेंगे 45, अब हम ट्रायल करो 40.5 से करो. ये 40.95 है ना, इसके आसपास में करो 40.5, ठीक है. एलडी का वैल्यू 40.5 निकाल के करते तो कितना आएगा, एज्यूम करके टू नाउ सेकेंड थर्ड ट्रायल में है, एलडी इज 40.5. ओके, थर्ड ट्रायल ट्रायल वन में लिया था हम लोगों ने एलडी का वैल्यू 48, नहीं आया. ट्रायल टू में लिया था 45, वो भी नहीं आया. ओके, अब हम लोग ट्रायल थ्री में करेंगे, 40.95 आया था 45 करने से, तो 40.95 के आसपास में हम लोग 40.5 ले लेंगे. ओके, करके अब देखते हैं कितना आएगा. देखो 40.46 आएगा इसका, 40. दिस इज एज्यूम डाटा, ठीक है, और कैलकुलेटेड आएगा 40.46 समथिंग. दिस इज कैलकुलेटेड डाटा. ओके, सो एज्यूम आ रहा है हम लोग का, एज्यूम आ रहा था कितना, 40.5 हम लोगों ने एज्यूम किया था, और कैलकुलेटेड आ रहा है हम लोग का एलडी 40.46. आ रहा कि नहीं आ रहा, देखो. यस मैम. सो इट इज एप्रोक्सीमेटली इक्वल, राइट, अज्यूम डाटा इज एप्रोक्सीमेटली इक्वल टू कैलकुलेटेड, सो वी कैन से दैट, वी कैन कंक्लूड दैट आवर अजम्पशन इज करेक्ट. दैट मींस वी कैन टेक एलडी एज 40.5, ठीक है. Yes, अब क्या करेंगे, देखो 40.5 है तुम्हारा एलडी, ठीक है. अब वी विल गो टू बैक कैलकुलेशन, ठीक है. हम लोग का मैक्सिमम लेंथ ऑफ द डबल बार कैन बी 50, उस हिसाब से. लेकिन हम लोग का एलडी कितना आ रहा था, 48 आ रहा था, ठीक है. लेकिन हम लोग का नया ये कितना आ रहा है, देखो इट इज 40.5 आ रहा है, ठीक है. सो व्हाट वी विल डू बैक कैलकुलेशन यूजिंग दिस न्यू एलडी वैल्यू. नाउ योर न्यू एलडी वैल्यू कितना है, your new LD is 40.5, ठीक है. your delta is 2, to calculate your length कितना, देखो ये जो भी length आएगा this will be the minimum, इससे कम नहीं देना है हमको. okay, so this is the minimum length. so what is minimum length, total length of double bar क्या है, LD plus delta है ना.
So LD plus delta capital L is equals to LD plus delta, which is 42.5 is the minimum L. ठीक है, and your maximum L कितना था? Maximum L was your 50. ठीक है, now what is the range? ये जो length of the dowel bar हमको use करना है, इसका range कितना है? 42.5 is the minimum, इतना से छोटा नहीं लेना हमको, और maximum कितना है? 50, इससे ज्यादा बड़ा length हमको नहीं चाहिए. तो हम लोग कोई भी length ले सकते हैं in between these two value. ठीक है, अब ये 42.5 तो थोड़ा लग रहा है ना, तो हम क्या करेंगे, we will take the round figure. एक round figure हम इन दोनों के बीच में ले लेंगे. So let us take 45. तुम कुछ भी ले सकते हो, 43 भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो. ठीक है, okay. So let us take length. कितना लेंगे हम? हमने जो लिया है in the problem, I have taken L in between these two value. So L equals to 45 centimeter हमने लिया है. क्लियर? ठीक है, ठीक है ना. सो दिस इज आवर न्यू लेंथ. ओके, नाउ दिस इज आवर फाइनल लेंथ ऑफ द डाउल बार. फाइनल लेंथ, और वी कैन से फाइनल टोटल लेंथ ऑफ द डाउल बार. इफ योर लेंथ ऑफ द डाउल बार इज दिस मच, प्रैक्टिकली जो हम ले करेंगे, जो हम प्रैक्टिकली साइट में जाके पुट करेंगे या इंस्टॉल करेंगे, उसका लेंथ कितना होना चाहिए? 45 होना चाहिए. ठीक है, और प्रैक्टिकली तुम्हारा एक्सपांशन जॉइंट का विड्थ कितना है? डेल्टा इज 2 सेंटीमीटर. सो प्रैक्टिकली तुम्हारा एल डी कितना होना चाहिए? व्हाट शुड बी द एल डी? तुम्हारा टोटल लेंथ इज 45, जॉइंट गैप विद इज 2 सेंटीमीटर दिया ही है. ठीक है, सो व्हाट इज एल डी वैल्यू देन? क्या होगा बोलो? एल डी और एल और डेल्टा के रिलेशन क्या था? होगा. यस, वी नो एल इज इक्वल्स टू एल डी प्लस डेल्टा, राइट? सो डेल्टा इज एल डी इज व्हाट? एल डी इज एल माइनस डेल्टा, राइट? सो एल माइनस डेल्टा. नाउ एल इज योर 45, हम लोगों ने एज्यूम किया है, डेल्टा तो दिया ही है 2. सो प्रैक्टिकली तुम्हारा फील्ड में एल डी का वैल्यू कितना होगा? 43 सेंटीमीटर. ठीक है, नाउ यूज दिस एल डी वैल्यू इन these equations. जो भी equation next step में हम LD का value कितना use करेंगे? 43 use करेंगे. Clear? इतना दूर तक clear है ना सबको? Clear है कि नहीं है बोलो? Yes ma'am. So your LD came out to be what now? 43 आ गया सेंटीमीटर. ठीक है, 43 सेंटीमीटर है तुम्हारा. अब सेकेंड स्टेप क्या था? सेकेंड स्टेप में हमको लोड कैलकुलेट करना है ड्यू टू सीयर, ड्यू टू फ्लेक्सरल और बेंडिंग, ड्यू टू बियरिंग. ओके, तो लोड कैलकुलेट करो, पीएस, पीएफ, पीबी. अब इसमें क्या क्या चाहिए था? देखो, इसमें डी चाहिए था, इट इज हम लोगों ने एज्यूम किया कितना? 2.5 सेंटीमीटर. ओके, एफएस इट इज ऑलरेडी गिवन 1000 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर. ओके, और यहाँ पे भी D 2.5 है, FF है तुम्हारा 1400, एवरीथिंग इज गिवन. LD वी हैव कैलकुलेटेड, 43 है LD का वैल्यू, डेल्टा गिवन 2. ठीक है, अब FB है तुम्हारा 100, दिस इज 100, FB इज 100, LD हम लोगों ने कैलकुलेट कर दिया, D एज्यूम करना है 2.5. अब कैलकुलेट दिस PS, PF, PB वैल्यू, कैलकुलेट करो. ओके, तो यहाँ पे हम लिख दे रहे क्या क्या डाटा है. डी इज योर डायमीटर ऑफ द डाउल बार विच इज 2.5 सेंटीमीटर. ठीक है, एफ एस है तुम्हारा सियर स्ट्रेस, स्ट्रेस ड्यू टू सियर विच इज 1000 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर. ओके, एफ बी, एफ एफ है तुम्हारा 1400. ओके, ये भी दिया है, दिस इज ड्यू टू फ्लेक्सरल और बेंडिंग स्ट्रेस. ओके, डेल्टा है तुम्हारा 2 सेंटीमीटर. ओके, एफ बी है तुम्हारा 100 बियरिंग स्ट्रेस, बियरिंग स्ट्रेस है 100. ओके, स्ट्रेस का यूनिट है तुम्हारा केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, याद रखना केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर. ओके, ये भी वही है, ये भी वही है, दिस इज सेंटीमीटर, दिस इज 100. ओके, तो पुट करो, देखो कितना आएगा, पी एस, पी एफ, पी बी.
Ma'am, PF 721.9. PSRI 720? No, ma'am, PF. PSO? PF. हाँ, PF कितना है? 721.94. 94, okay. बाकी देर देखो ये टास्ट की ना 0.785 हम भी कर रहे हैं ओके इनटू एफएस 1000 अच्छा एफएस 1000 एफएस तो 1000 है तुम्हारा इतना कैसे है कम आ गया मैं पीएफ नॉट पीएस ओ अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी ओके एफ तेरी की ठीक है ये है 721.94 ठीक है अब ये वाला हमारा ये आ रहा है अच्छा ठीक है ये वाला हम लोग का आ रहा है 120 ये तो बहुत बड़ा आ रहा है बहुत बड़ा आ रहा है क्या ये फर्स्ट चेक ओके कितना कितना है अच्छा ये ना क्यूब नहीं है ओके स्क्वायर है ओके प्लीज रिमेम्बर यहाँ पे हम गलती कर दिया दिस इज क्यूब नहीं है ये क्वेश्चन में ये स्क्वायर होगा ओके गलत हो गया यहाँ पे एक्चुअली स्क्वायर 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 होगा शायद ये स्क्वायर है ओके पीएस में ये स्क्वायर है डी के ऊपर स्क्वायर है ओके करके देखो कितना आ रहा है यस मैम 4906.2 हाँ यस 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 मैम आ रहा है सबका देखो इसमें देखो पीएस है 4906 पीएफ 721 वो जो बोला 0.90 मैंने 722 ले लिया ठीक है और पीबी आएगा 804 ओके ये स्क्वायर होगा ओके यहाँ पे हम गलती किए थे इक्वेशन में दिस विल बी स्क्वायर दिस विल आल्सो बी स्क्वायर ओके करके ये आ रहा है ओके नाउ सेकंड स्टेप से हमको ये पीएस पीएफ पीबी निकल आया ओके नाउ व्हाट इज द थर्ड स्टेप थर्ड स्टेप हम बोले थे कि हमको एसीएफ ओके दैट इज व्हाट सॉरी आरसीएफ निकालना है रिक्वायर्ड लोड कैपेसिटी फैक्टर एज आई सेड दिस इज द सेमेस्टर का टफनेस ऑफ द सेमेस्टर पेपर कैसा एग्जाम आएगा ठीक है और एक निकालना है कि तुम्हारा प्रिपरेशन कैसा है ऑब्वियसली पास होने के लिए प्रिपरेशन अच्छा होना चाहिए टफ जितना भी टफ हो ठीक है सो फर्स्ट कैलकुलेट व्हाट इज द टफनेस ओके सो टफनेस मतलब यहाँ पे क्या बोलेंगे आरसीएफ ओके मतलब कि कितना मैक्सिमम लोड आएगा तुम्हारा डाउन बार से ऊपर ओके व्हाट इज द मैक्सिमम लोड दैट विल बी इम्प्लाइड ऑन द डाउन बार्स ये आरसीएफ है ठीक है और एसीएफ दूसरा नेक्स्ट स्टेप में जो जाएंगे हम लोग एसीएफ वो है तुम्हारा कितना वो मैक्सिमम ले सकता है प्लीज रिमेम्बर यही है ओके सपोज लोड तुम्हारा आया 100 kg ठीक है और वो ले सकता था ओनली 80 kg तो ऑब्वियसली डिजाइन फेल हो जाएगा अगर एसीएफ इज लेस देन आरसीएफ योर डिजाइन विल फेल ओके सो फॉर डिजाइन टू बी सेफ व्हाट वी हैव टू see we have to check whether our ACF is greater than RCF or not to uske pehle iske liye first we have to calculate RCF so RCF ka dekho ye term nikalo isme se jo bhi maximum hoga that will be your RCF so what is the RCF maximum RCF value kitna hai dekho P is given as your 1000 kg. PS तुम लोगों ने कैलकुलेट किया 2406 कितना है ठीक है PF है तुम्हारा 722 ठीक है और PB तुम लोगों ने कैलकुलेट किया है so this everything is known to you ठीक है
और ये 0.4 क्यों है? Because they have asked, they have already given that 40% load ये load transfer करेगा, इसलिए ये 0.4 है, okay? अगर वहाँ पे 45 देगा तो ये 0.45 हो जाएगा, okay? तो 0.4 तो कितना आएगा? देखो RCF का वैल्यू इनमें से जो मैक्सिमम, दिस इज कॉमा, ओके, दिस इज नॉट प्लस, दिस इज कॉमा. किसका माइक ऑन? अच्छा, एवरीवन प्लीज म्यूट योर माइक, ओके, अनलेस इफ आई आस्क यू टू आंसर. सुभाष नस्कर, ओके, सी पी एस पी एफ पी बी आया, तो यहाँ से देखो मैक्सिमम कितना आएगा, ये सो सॉरी दिस इज 5000, ओके, पी का वैल्यू 5000 था, तो 5000 देखो इसमें से दिस इज पी एस इज 4906, पी एफ इज 722 एंड पी बी इज 804, ठीक है. सो मैक्सिमम देखो हम लोग का कौन सा आ रहा है, ये बीच वाला, ठीक है. सो take this as your RCF, clear? Yes ma'am. अब ये RCF आ गया, ठीक है. Now what is our next step? Next step क्या है? Next step was to assume the spacing, right? ACF में हमको क्या बोले थे? ACF is related to the number of dowel bars we have to put, okay? We have to insert in the slab, okay? In the joint. Now, अब number is related to spacing. ठीक है, ACF calculate करने के लिए हमको क्या चाहिए था? Number of, कितना number of dowel bars चाहिए था? Dowel bar number किससे related है? Number is again related to your spacing. ठीक है, so हमको assume करना है. अब next step में what we are doing? We have to assume, first we have to assume spacing. And this is the range of the spacing of the dowel bar. कितना? 25 centimeter से 35 centimeter ही होना चाहिए, इसके ज्यादा कम नहीं है, okay? So, इसमें से कोई भी तुम लोग वैल्यू ले सकते हो, ठीक है. जितना कम स्पेसिंग लोगे, मतलब बहुत सारा डाउल बार एकदम क्लोजली स्पेस्ड है, मतलब नंबर विल बी इंक्रीज्ड, ओके. और जितना ज्यादा ज्यादा स्पेसिंग लोगे, मतलब क्या है कि कम कम नंबर्स तुम वहां पे इंसर्ट कर रहे हो, राइट. तो उससे क्या होता है, देखो अगर तुम स्पेसिंग बहुत कम लोगे, मतलब नंबर ऑफ डाउल बार्स विल गेट इंक्रीज. अब नंबर इंक्रीज होगा तो कॉस्ट भी इंक्रीज होगा, ठीक है. याद रखना, तुम जितना ज्यादा दोगे उतना अच्छा है, लेकिन राइट, जितना ज्यादा रेनफोर्समेंट उतना ही तो वो स्ट्रांग रहेगा ना, लेकिन ये भी इकोनॉमिक नहीं होगा, क्योंकि ज्यादा नंबर ऑफ डाउल बार्स दोगे तो खर्चा भी आएगा, राइट. तो हमको क्या चाहिए कि एक इकोनॉमिक में कंसिडर करना है, कि ज्यादा भी नहीं देना है और इतना देना है, इतना देना है कि दैट विल बी सफिशियंट इनफ टू टैकल दोस और टू ट्रांसफर दोस लोड, राइट. जो 40% ट्रांसफर कर रहा है वो इनफ हो उतना नंबर से, तो ऐसा करके हमको डिजाइन करना है, ठीक है. तो तुम लोग बोलोगे अच्छा हम 25 सेंटीमीटर ले लेंगे, तो 25 दे देंगे तो बहुत सारा डाउल बार आएगा तुम्हारा, ऑलरेडी इट विल बी सेफ, क्योंकि रेनफोर्समेंट बहुत ज्यादा है, मतलब वो सेफ ही रहेगा, लेकिन दैट वोंट बी इकोनॉमिक, ठीक है. अगर तुम 35 दोगे मैक्सिमम, अगर दोगे तो भी क्या हो जाएगा तुम्हारा, चांस हो सकता है कि जो लोड ट्रांसफर होना चाहिए था वो नहीं ले पा रहा है, क्योंकि तुम्हारा नंबर रिड्यूस हो जा रहा है, राइट. पहले 10 तो था, 10 तो जितना लोड ले सकता था, अब 4 को सिर्फ दे दिया है, तो 4 तो नहीं ले सकता ना. तो हमको एक कुछ, मतलब क्या बोलते, इसमें भी अब ट्रायल एरर, ट्रायल एंड इटरेशन टाइप का होता है, ठीक है. तो कितना लेना चाहिए, तो हम इसमें से बीच में कोई भी एक वैल्यू अगर ले सकते तो ले लो, ठीक है. तो 30 सेंटीमीटर हमने लिया है, ठीक है. तो फर्स्ट एज्यूम एस एज 30 सेंटीमीटर एंड इफेक्टिव डिस्टेंस ऑफ लोड ट्रांसफर, ये तो हम लोगों ने बोला ही था कि कितना में जाकर तुम्हारा नंबर रिड्यूस हो जाएगा from the edge of the pavement, that is 1.8 times of L. L is already given, okay. Bradbury equation में ये वाला 1.8 L होगा, तुम्हारा दूसरा नया equation use, दूसरा नया method जो करेंगे, उसमें तुम्हारा ये सिर्फ L term होगा, okay. So distance of the load transfer will be only L in the next new method, okay. But in this old method, we have to use it as 1.8 L, okay. So L का तुमको दिया ही है already, I think 80 centimeter कुछ है. तो कैलकुलेट करो, एज्यूम एस इज दिस मच, 1.8 L, जो कितना है 1.8 L कैलकुलेट करो, 1.8 L, L इज योर आई थिंक 80 सेंटीमीटर, L इज दिस, सी रेडियस 144, सॉरी, सो इट इज 144, ये स्टेप हो गया. नाउ नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, ACF कैलकुलेट करना है, ठीक है. अब ACF के लिए हमको क्या चाहिए, फर्स्ट डाउल बार, हम बोल रहे थे कि फर्स्ट
सपोज वन यूनिट ट्रांसफर करेगा तो जैसे जैसे इस तरफ में जाएगा, जो कि ये वाला है, देखो ये जो है क्रिटिकल इज कंडीशन इज व्हाट, व्हेन द व्हील लोड इज एट द फर्स्ट डाउल बार फ्रॉम द एज. ठीक है, अगर ये वन लोड कैरी कर रहा है, यूनिट लोड कैरी कर रहा है, तो ये वाला ऑब्वियसली यूनिट से थोड़ा कम करेगा, ये वाला और कम करेगा. ठीक है, करते करते ऐसा रिड्यूस होता होता जाएगा. तो कितना डिस्टेंस में जाके ये रिड्यूस हो जाएगा, ये वाला देखो लोड पहले इतना लोड था, फिर ये वाला लोड ट्रांसफर किया, फिर इतना लोड, करते करते जीरो वैनिश हो जा रहा है. तो कितना डिस्टेंस में जाके वैनिश हो रहा है, एज पर द ओल्ड मेथड इट इज 1.8 टाइम्स ऑफ द एल. ओके, और न्यू मेथड में ये 1L हो जाएगा. ठीक है, तो इसमें ही देखो, तो फर्स्ट में अगर तुम्हारा ये सपोज पीटी है, पीटी को अगर हम यूनिट पकड़ेंगे, वन पकड़ेंगे, तो सेकेंड जो तुम्हारा ये वाला रॉड है, कितना लोड ट्रांसफर करेगा, पीटी अगर वन पुट करोगे तो एल, यहाँ पे एल नहीं होगा, 1.8L होगा. ओके, एज पर द ओल्ड मेथड इट विल बी 1.8L माइनस एस बाई एल. ठीक है, नेक्स्ट वाला क्या करेगा, 1 × 1.8L माइनस 2S बाई एल. थर्ड वाला 1 × 1.8L 3S बाई एल. ऐसे कंटिन्यू करते रहना है. अब कहाँ तक कंटिन्यू करना है, ये देखो डॉट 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 दिया है, कहाँ तक करना है, अंटिल दिस न्यूमरेटर और दिस होल टर्म विल बी पॉजिटिव, तब तक ऐड करते रहना है. जहां पे तुम्हारा ये वैल्यू जीरो या नेगेटिव आ गया, हमको वो इंक्लूड नहीं करना है, उसके आगे तक ही करना है. ओके, सो चेक करो ये 1.8L क्या है, ये तो 1 ही रहेगा, 1.8L इज 144. ठीक है, S इज योर 30 सेंटीमीटर. ठीक है, सो 144 माइनस 30 बाय 144, दिस विल गिव यू पॉजिटिव वैल्यू, क्योंकि 144 माइनस 30 इज व्हाट, पॉजिटिव ही होगा. सेकंड में जाओ, सेकंड में भी देखो 144 माइनस 2S, 2S का वैल्यू कितना होगा, 60. ठीक है, तो ये वाला है तुम्हारा, दिस इज 30. ओके, तो ये वाला है 144. अब ये वाला देखो, दिस इज 144, दिस इज 60. अगेन इट विल गिव यू पॉजिटिव वैल्यू. अब सेकेंड टाइम में अगर थर्ड में जाओगे तो 144 एल जो भी है माइनस 3S, राइट, सॉरी this is 3s. okay, so 3s will be what, 90. okay, so 144 minus 90 will give you positive only, aur yahan pe 1.8l hi hoga. theek hai, ab next mein jao, next mein agar karoge to kitna hoga bolo, 144 matlab 1.8l minus 4s ho jayega. theek hai, now what is 4s, 4s ka value 4 × 30 120. theek hai, तो ये भी ऐड होगा, ये वाला भी हमको ऐड करना है. ठीक है, क्योंकि ये पॉजिटिव ही देगा, तो 144 माइनस 120. ठीक है, अब उसके बाद में क्या होगा बोलो, उसके बाद में ऐड होगा कि नहीं होगा, माइनस 5s. 5s कितना है, होबे ना मैम, 150 हो जाच्छे. यस, दिस इज नाउ 150, सो दिस विल गिव यू नेगेटिव वैल्यू, तो वी विल नॉट ऐड दिस वन. तो कहां तक करना है, देखो यहां तक ही करना है, 4s तक. तो 4s तक मतलब कितना रॉड है, दिस इज फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ रॉड तक हमको देना है. ठीक है, अब देके इसको ऐड कर लो, ऐड करके ACF का वैल्यू निकालो, कितना आएगा देखो. तो वी हैव टू ऐड ऑल दिस, तो कहां तक देना है, 4s तक देना है. ACF विल बी 1 प्लस ये जो भी है 4s तक होगा. ठीक है, करके ऐड कर लो सबको. ऐड करने के बाद देखो एक ऐसा वैल्यू आएगा शायद, यहां तक किए देखो, 4s यहां तक हम किए. ओके, सो इट इज कमिंग आउट टू बी, अच्छा फर्स्ट में हमने 35 दिया था. ओके, ठीक है, 35 यूज किए थे, 35 करके देखो ACF का वैल्यू 2.57 था. ठीक है, S का स्पेसिंग का हम मैक्सिमम लेके किए थे, कितना 2.57, मतलब जितना कम हो सकता है हम देके किए. ठीक है, तो देखो तुम्हारा ACF का वैल्यू कितना आ रहा है, 2.57, एंड दिस इज योर RCF, मतलब रिक्वायर्ड इतना था लेकिन एक्चुअली इतना है. इसका मतलब क्या है, ये तुम्हारा प्रिपरेशन है और ये है तुम्हारा टफनेस, मतलब पेपर ऐसा सेट हुआ कि इतना परसेंटेज चाहिए था, इतना ग्रेड चाहिए था, लेकिन तुम्हारा प्रिपरेशन ऐसा है कि तुम्हारा ग्रेड इतना आएगा. तो पास हो गए कि फेल हो गए इसमें, योर प्रिपरेशन इज 2.57 एंड द टफनेस इज 2.77. फेल.
फेल राइट, मतलब इतना पास मार्क था तुम तो क्रॉस ही नहीं कर पाए राइट, सो दिस इज नॉट सेफ, मतलब कि 35 मैक्सिमम स्पेसिंग देके शायद हम लोगों ने कितना दिया, 1, 2, 3, 4, 5 दिया, तो 5 रॉड वो ट्रांसफर नहीं कर पा रहा है, सो इट इज नॉट सेफ, तो क्या किया अब हमको और नंबर ऑफ रॉड्स बढ़ा देना है, तो व्हेनेवर वी इंक्रीज द नंबर ऑफ रॉड व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू रिड्यूस द स्पेसिंग, ठीक है, इसीलिए देखो सेकेंड ट्रायल में हम लोगों ने इससे कम लिया है, ठीक है, सो वी हैव रिड्यूस इट टू 30 सेंटीमीटर, तुम लोग 32, 34 ऐसा करते भी जा सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो ऑर्गेनाइज करे, ओके, सो इसका वैल्यू 30 लोगे, 30 देखने के बाद देखो कितना हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे जो 1, 2, 3, 4, 5 तो रॉड था, अब यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 अच्छा अच्छा नहीं स्पेसिंग बढ़ा दिया है, मतलब स्पेसिंग क्लोजली पैक्ड कर दिए है हम लोगों ने, ओके, तो उस हिसाब से देखो इसमें कितना आ जाएगा, इसका ये कितना आ रहा है, मतलब पहले ये स्पार्सली पैक्ड था, अब ये वाला क्लोजली पैक्ड है, ओके, तो कितना आ रहा है देखो, इसमें भी ज्यादा नंबर बड़ा नहीं है, 1, 2, 3, 4, 5 है, यहाँ पे भी 1, 2, 3, 4, 5 ही है, लेकिन इन दिस केस व्हाट दे आर क्लोजली स्पेस्ड, ओके, तो यहाँ पे देखो ACF कितना आएगा, ACF इज कमिंग आउट टू बी 2.92 और तुम्हारा टफनेस इतना था 2.77, सो तुम्हारा ग्रेड कितना मिला तुमको 2.92 मिला और पास मार्क कितना था राइट, सो यू आर नाउ सेफ, तुम सेमिस्टर पास कर लिए, तो वैसे इसका भी सेफ है, ओके, सो योर ACF इज ग्रेटर देन RCF, सो वी कैन डिजाइन व्हाट इज द नाउ व्हाट आर द डिजाइन पैरामीटर, LD कितना आया था, LD आया था 43 सेंटीमीटर, ठीक है, क्लियर है ना, तो उस हिसाब से हम लोग का L कितना है 43 प्लस डेल्टा विच इज 42 सेंटीमीटर, सो 45, सो L लेंथ ऑफ द रॉड इज 45 लेंथ आ गया, ठीक है, डायमीटर हम लोगों ने एज्यूम किया था कितना 2.5 सेंटीमीटर एंड स्पेसिंग विच इज सेफ स्पेसिंग, सेफ जो स्पेसिंग है वो है तुम्हारा 30 सेंटीमीटर, सो दिस इज द सो वी हैव टू प्रोवाइड 2.5 सेंटीमीटर डाया माइल स्टील डावर बार ऑफ लेंथ 45 सेंटीमीटर एट द रेट 30 सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग, ठीक है, सो दिस इज द फाइनल डिजाइन पैरामीटर ऑफ योर डावल बार, क्लियर, यूजिंग ओल्ड मेथड, क्लियर है ना, ये प्रैक्टिस करना, ये वाला प्रॉब्लम मोस्ट ऑफ द ओल्ड पुराने न्यू मेथड से ज्यादा ओल्ड वाला ही देता है, ठीक है, बट आई विल फॉर सेफ्टी पर्पज आई विल टीच यू द न्यू मेथड ऑल्सो, आई थिंक दिस इज क्लियर एवरी वन, ये इजी है, जस्ट फॉर्मूला इसमें याद रखना है, ओके, ये तीन तो जो मेन फॉर्मूला है वही याद रखना है, ओके, देन तुम्हें एक जमा करना पड़ेगा, किए हो, हाँ क्लियर है, किए हो तो हम एक स्लॉट दे देंगे उसमें जमा कर लेना तुम लोग, ओके, ओके, क्योंकि वहाँ पे करते नहीं हो, एक दो जन ही करते हो इसीलिए, हाँ हाँ,